ओके, सांस लीजिए। दिस इज C1 C2। ट्रस्ट। सांस लो, छोड़ो। वन मोर टाइम। बस। अब घुमाओ दोनों तरफ नेक। हल्का लग रहा है? हल्का थोड़ा दर्द है। थोड़ा है? कम हुआ है दर्द? और कम हो जाएगा वो। ढीला छोड़ो। Thrust. Push. One. See, this is right and left. The right is shortened compared to left. I'm making it. Relax. Loose छोड़िए। सांस लीजिए। छोड़िए। 1 2। I can check the foot. चिपकाइए दोनों पास। They are equal. Relax. छोड़िए। बस इसमें है ना? लूज छोड़िए। बस लूज लूज। बस, थैंक यू। इसको नेक के पीछे लेके आना है। हाथ को गर्दन के पीछे लाइए। यहाँ बस ढीला छोड़िए। ढीला छोड़िए। लूज छोड़िए। सांस लीजिए। छोड़िए। रिलैक्स। हाथ उठाइए अभी। बस बस नेक के पीछे लाइए हाथ। ढीला छोड़िए। रिलैक्स। उल्टा लेटना है आपको एक बार। तो मैं बस वगैरह कहीं भी बैठती हूँ ना तो मैं बैठा नहीं जाता दर्द। बैक में पेन आता है? हाँ, यहाँ पे। और उसने ये कहा था कि मेरी जो ये हड्डी है ना, ये अंदर जा रही है धीरे धीरे करके। अभी करते हैं इसको सेट। उल्टा लेट जाइए आप आराम से। बस में लंबे टाइम तक नहीं बैठ पाते हो, राइट? हाँ। बस में क्या, आपको जरा देर में बेड वगैरह कहीं बैठती हूँ ना तभी दर्द होता है जी। रिलैक्स करो। बस। ये वाले पॉइंट सर ऐसा लगता है जैसे यहाँ पे किसी ने कुछ चबा दिया हो। बहुत दर्द होता है इससे से लेके। ये बहुत दर्द सीने से लेके और आगे सांस। पीछे तक। ओके, सांस लीजिए। छोड़िए। लीजिए। छोड़िए। सांस लीजिए। छोड़िए। छोड़िए। सांस लीजिए। छोड़िए। ओके, सांस लीजिए। छोड़िए। सीधा लेटिए एक बार आप। ये दर्द आता है? अच्छा। सांस लीजिए। छोड़िए। मैं इतने मुक्की मारती हूँ ना अपने सीने में, इतना दर्द होता है मेरे।
सांस लीजिए, छोड़िए, इसको चेस्ट कर रिलीज करें। मेरी तरफ करवट लीजिए आप एक बार, लगाइए, इस गर्दन को रिलैक्स रखिए, ऐसा लूज छोड़िए। ये वाला पैर फोल्ड कीजिए, बैक पेन को ठीक कर लेते हैं पहले। रिलैक्स छोड़िए, यहाँ से लूज छोड़ना है, लूज करना है, लूज। सांस लीजिए, छोड़िए, इस तरफ टर्न कीजिए, ये लेग स्ट्रेट, ये लेग लॉक। नेक को इस तरफ रखिए, रिलैक्स, लूज छोड़िए, लूज छोड़िए, बिल्कुल बॉडी को रिलैक्स। सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स। बैठिए इस तरफ फेस करके, हाथ यहाँ रखिए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, ओके। ये वाला हाथ दीजिए, सांस लीजिए, होल्ड, आप यहाँ ये कर, थोड़ा सा ये हाथ को ये करने में दर्द जा रहा है सीने में, या किस पोजीशन में जाके दर्द आता है सीने में? मैं तो हाथ को ऊपर उठाती हूँ ना, फिर भी दर्द जाता है, ये वाले से पूरा ये वाला। उस तरफ फेस कीजिए आप, उस तरफ फेस कीजिए, हाथ खोलिए, हाथ ऐसा खोलिए, हाथ आप पीछे ले लीजिए, पीछे नहीं, खुद के नेक के पीछे लीजिए, खुद के नेक के पीछे। हाँ, हाथ को भी चिपका लीजिए, नीचे नीचे ले जाइए, आगे नीचे ले जाइए, छोड़िए, सांस पूरा अंदर, छोड़िए, हाथ खोलिए एक बार, मेरे हाथ के ऊपर हाथ लॉक करिए, आपके लॉक कीजिए, एल्बो आगे चिपका लीजिए, बिल्कुल पास कर लिए, सांस लीजिए, छोड़िए, हाथ खुद से लॉक करिए हाथ। हाँ, यस, सांस लीजिए, छोड़िए, ओके। अब चल के देखिए एक बार, चल के देखिए और चेस्ट के पेन को भी चेक करिए। सांस लेने में कुछ दर्द साथ में आ रहा है क्या? है ना, वो डायफ्राम टाइट था, उसको रिलीज किया है हमने। अब एक बार आप ओवरऑल चेक करिए, जो अभी आप आए थे और अभी में आपको क्या बदलाव लग रहा है? चलने में वैसे तो कोई परेशानी नहीं है।